दोस्तों आप सबको पता है कि सर्दियों का मौसम चल रहा है। बच्चा, बूढ़ा, जवान, हर बंदा जो है वो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी का शिकार है। आप सब के लिए एक ऐसी चीज़ आज पेश करने वाला हूँ। बच्चों को आप लोग मेडिसिन नहीं दे सकेंगे, ठीक है। ये आप लोगों ने पिलाना है, बच्चों का फ्लू ठीक हो जाएगा। बड़ों के लिए मेडिसिन नहीं होगी। बड़ों के लिए ये होगा 1 गिलास, आधा गिलास आप लोगों ने पीना होगा, ठीक है। ऐसी शानदार चीज़ आप लोगों के लिए पेश कर रहा हूँ। एक ऐसी होम रेमेडी है, आज की नहीं बरसों पुरानी रेमेडी है, जो हमारे आबाओ अजदाद से चली आ रही है और आज मैं आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ। अमेजिंग चीज़ है। आप लोगों को मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ने वाली। आप लोगों का नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी, ये सब कुछ सिर्फ 1 दिन में बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आप लोगों को मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, ठीक है। वो क्या चीज़ है, किस तरह से बनानी है, किस तरह से हम लोगों ने इस होम रेमेडी को रेडी करना है, कैसे पीना है, किन किन अफराद के लिए क्या एहतियाती तदाबीर हैं, सारी चीज़ें आगे चलकर डिस्कस करते हैं। पहले हम चलते हैं, इस रेमेडी को बना लेते हैं, इस प्रोसेस को देख लेते हैं। वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, मैं बता रहा हूँ। कोई भी एक सीन मिस हो गया तो आप लोगों को पता नहीं चलेगा कि यार इसकी क्वांटिटी कितनी है, ठीक है। तो आइए फटोफट से इसको बना लेते हैं, फिर इसके बाद हम डिस्कस करते हैं इसको पीना कैसे, ठीक है। सो लेट्स गो। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों ने एक फ्राइंग पैन ले लेना है, या कोई भी ऐसा पतीला ले लें जिसमें ये होम रेमेडी रेडी होगी। सबसे पहले हमने ऐड करना है 1.5 गिलास पानी का, हम इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। और दूसरे नंबर पर दोस्तों हम लोगों ने ऐड करना है यहाँ पर प्याज। एक पूरा प्याज कटा हुआ जो होगा इस फॉर्म में आप लोगों ने ऐड कर देना है, ठीक है। अब इसको आप लोगों ने अच्छे से बॉईल कर लेना है, यहाँ तक कि पानी का रंग बिल्कुल चेंज ना हो जाए, ठीक है। जब पानी का रंग बिल्कुल बदल जाएगा फिर इसके बाद आप लोगों ने चूल्हे को बंद कर देना है। अभी इसको पका लेते हैं। तो देख सकते हैं कि प्याज़ों का जो पानी है इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, ठीक है। अब ये कम अज़ कम 1 गिलास रह चुका है। 1.5 गिलास पानी का मैंने डाला था और ये 1 गिलास बाकी रह चुका है। प्याज़ों का अपना भी पानी होता है, वो सारा कुल मिला के 1 गिलास पानी हम लोगों ने इसका निकाल लेना है, ठीक है। इसको अब स्ट्रेन कर लेते हैं और बढ़ते हैं अगले प्रोसेस की जानिब। दोस्तों हमारी रेमेडी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, ठीक है। प्याज़ों का जो पानी हम लोगों ने निकाला था वो ये आप लोगों के सामने है। अब इसके अंदर आप लोगों ने 1 से 2 इंग्रेडिएंट मज़ीद ऐड करने हैं। आप लोगों की रेमेडी नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार के लिए रेडी हो जाएगी, ठीक है। अब इसके अंदर दोस्तों मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, ये आप लोगों के सामने है, लेमन जूस। 2 लेमन्स का आप लोगों ने रस निकाल लेना है और वो इसमें शामिल कर देना है, ठीक है। अब दूसरे नंबर पर एक और चीज़ है, वो ऑप्शनल आप लोग रख लीजिए। ऐड करना चाहें तो ठीक, ना ऐड करना चाहें तो कोई मसला नहीं, ठीक है। लेकिन मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगा कि आप लोग उस चीज़ को ऐड कर लीजिए, तो वो आप लोगों के लिए बेहतर रहेगा, ठीक है। आप लोगों ने क्या करना है, 1 आधी चम्मच या 1 चम्मच आप लोगों ने शहद की इसमें ऐड करके इसको आप लोगों ने मिक्सअप कर लेना है, ठीक है। मिक्सअप करके आप लोगों ने पी लेना है इसको। ये आप लोगों ने दोस्तों 1 जग बनाकर रख लेना है। ये मैंने थोड़ा सा बनाया है, ठीक है। आप लोगों ने प्याज की क्वांटिटी 2 कर लेनी है और 1.5 जग पानी का ऐड कर लीजिए। और 1 जग पानी का जब रह जाए तो आप लोगों ने इसको उतार लेना है और उसमें 3 से 4 चम्मच शहद के ऐड कर लीजिए। क्वांटिटी चूंकि इंक्रीज हो जाएगी, जब पानी बढ़ेगा, यूज़ बढ़ेगा, तो उसकी क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों ने इसको बनाना है और दिन में 3 दफ़ा आप लोग पी लीजिए, आधा आधा गिलास करके। ये प्याज का जो पानी है, जो रस होता है, उस तरह नहीं है। जो प्याज का जूस बनता है उस तरह से कड़वा नहीं होगा, ठीक है। अब इसमें चूंकि लेमन भी शामिल हो चुका है, शहद भी ऐड हो चुका है, तो ये आप लोगों को सूप की तरह का टेस्ट देगा। आप मज़े मज़े से इसको पी लें आराम सुकून से। ये आप लोगों को गरमाइश पहुंचाएगा, आप लोगों की नसों को खोलेगा, दिमाग की जो नसें होती हैं उसको रोशन कर देगा, आप लोगों को रिलैक्सेशन फील कराएगा। बहुत इसके बेनिफिट्स हैं। आप लोगों का अगर बंद नाक है जो कि खुल नहीं रहा, 3 से 4 मंथ हो गए, बल्कि साल हो गए, कई लोग होते हैं जिनको साल हो जाता है और वो उनका नज़ला ज़ुकाम ठीक नहीं होता, तो उनके लिए ये बहुत कमाल की चीज़ है। आप लोगों ने दिन में 3 मरतबा, सुबह, दोपहर, शाम, आधा आधा गिलास करके इसको पी लें। शाम तक आप लोग देखेंगे कि आप लोगों का फ्लू बिल्कुल एक दफ़ा बहेगा और ख़त्म हो जाएगा और रुक जाएगा, ठीक है। सर दर्द के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, बुखार के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये आप लोगों के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है और वबाई बीमारी जो कि चल रही है उसके लिए भी बहुत कमाल की चीज़ है ये। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को ये चीज़ पसंद आई हो, रेमेडी पसंद आई हो, तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छी सी नई वीडियो में। तब तक के लिए अपने होस्ट आमिर अली को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।